हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय अपनी ब्लॉग। तो आज हम लोग पास आया है MV अगस्ता सेरामिक कोटिंग के लिए। तो आपको दिखाते हैं, ये है हमारा MV अगस्ता। तो इसमें F3 इसमें होगा सेरामिक कोटिंग। सेरामिक कोटिंग होने के बाद इसका साइन और सेरामिक कोटिंग कैसे होता है वो आपको इसमें दिखेगा प्रोसेस। पर डिटेलिंग रूम जा रहा है, वहाँ पे अब होगा डिटेलिंग इसका। तो डिटेलिंग होना स्टार्ट हो गया है। तो ये देखिए अभी इसमें मशीन चलाया जा रहा है अभी। तो ये पूरा टैंक पे भी मशीन चलेगा आपका, टैंक पे आपका पीछे ये पूरा पॉलिश अभी होगा। उसके बाद हम इसमें फिर वॉश होगा, उसके बाद फिर इसमें सेरामिक कोटिंग अप्लाई होगा। इसमें हम लोग वॉश करवा रहे हैं। तो अब इसमें सेरामिक कोटिंग अप्लाई होगा। तो कोटिंग हो रहा है अप्लाई, अब सेरामिक कोटिंग पूरा बाइक में कोटिंग कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए अब आपका फाइनल शॉट देख के एंजॉय करिए।